and part of that is reproduced in the Supreme Court order, how the Speaker had enough material to disqualify the MLAs. And why do you think the MLAs switched? Not because of fresh air and good weather. There is only one reason why they were made to switch. That switch was held to be blameworthy and culpable by the Speaker first, and then in a detailed hearing in the Supreme Court, today by the Supreme Court. So they upheld the disqualification. The Speaker's well-reasoned order, giving facts and details, showing the unethical malpractices from the only beneficiary of this defection, was upheld. Secondly, these people who were allured tried to cover the disqualification punishment by preemptively trying to resign, saying, if I resign, please accept my resignation, then I can't be disqualified. The Speaker punctured this over-clever argument, and the Supreme Court today upheld this second part also. Because if it's a constitutional sin under the 10th schedule, and if you are to be disqualified, you cannot use camouflages, devices, over-clever techniques to avoid disqualification by preemptively resigning. So that is the second aspect. The third, they clarified what is established law, that when the Speaker disqualifies after a delay of 10 days, 1 month, 2 months, the disqualification relates back to the act which is held to be culpable. So the actual disqualification operates from the date of the culpability. That is why resignations will not cure a disqualification. So that's the third important point which the Supreme Court has clarified. Remember, on all these three points till now, the Speaker has been upheld fully. The fourth point on which the Speaker was upheld was that normally the Speaker should give them 7 days notice. In this case, although some MLAs got well beyond 7 days notice, a few got less than 7 days. So the argument of the MLAs was the denial of natural justice, we got less time. The court said normally you should follow the 7 day limit, but where the Speaker believes it is urgent, where exigencies cannot be managed, then he is permitted to do less than 7 days also, as happened in the case of some MLAs in this particular set of cases. So on all four fronts, there is a thumping round victory for the Speaker's order as upheld by the court. Yes, on the fifth and last point, and I am the first to legally say, legally, that perhaps the Speaker was not right legally and constitutionally, that once a MLA is disqualified, it does not mean that the MLA cannot fight the next election. Because please understand the rationale for disqualification. The rationale is that he did dalbadali, he changed his party, he defected. Now, if he is prepared to subject himself to the electorate again in future, then that part of the Speaker's order, which prevented them from standing in elections, has not been upheld by the Supreme Court. And I would say that is fair comment on the law as it stands today. Now, very quickly, the political aspect, and that is perhaps even much more important than the legal aspect. We hear every day remarks from the pulpit. We hear preachings about moral values, about corruption, about ethical values from the karta dhartas of the ruling party and the governments both at the center and in Karnataka. Well, this is the true chal charitra chehra of those who preach in this manner. They now stand exposed completely. I will end by saying, although I think we are equally convinced that it will fall unheeded on ears which will not heed us, we call for the immediate resignation of the Chief Minister. We ask the Prime Minister and the other important people in this cabinet to do soul searching about what their party is doing. And please don't be under any misimpression that these things are done at the state level without full 100% involvement of the central leadership.
And therefore, may I end by saying that today the BJP stands exposed completely. The government today in Karnataka stands exposed completely. Every kind of malpractice has been practiced in this operation. And mind you, this is not the first time. We have the Goas, the Arunachal Pradeshes. We already know what has started in Maharashtra. A very senior leader, Mr. Rane, has said something in Maharashtra yesterday. And within a few hours, there had to be a clarificatory backtrack by the BJP. So this is the true face of this double face and completely hypocritical face of the BJP. And this today stands exposed by this judgment. Thank you. शुक्रिया सिंघवी साहब. दोस्तों अब एक बात साफ है, भारतीय जनता पार्टी बीजेपी का मतलब है भगोड़े जुटाओ पार्टी. भारतीय जनता पार्टी को अब अपना नाम बदल लेना चाहिए क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने भी उस पर मोहर लगा दी है. सुप्रीम कोर्ट के आज के कर्नाटक के निर्णय ने ऑपरेशन कमल के ढोल की पोल खोलकर रख दी. अब तीन बातें बिल्कुल साफ हैं. नंबर एक, भगोड़े जुटाव पार्टी बीजेपी ने प्रजातांत्रिक तौर से चुनी हुई संपूर्ण बहुमत वाली जेडीएस और कांग्रेस की सरकार को जबरन गिराया था. दूसरी बात, भागे हुए विधायक, भगोड़े विधायक इस्तीफा देने से गैर कानूनी और असंवैधानिक तौर से किए गए दल बदल को ठीक नहीं कर सकते. यह मैं नहीं कह रहा, यह सुप्रीम कोर्ट ने कहा है. और तीसरा, येदियुरप्पा सरकार कानून और संविधान की दृष्टि से एक नाजायज सरकार है. लेट मी रिपीट, येदियुरप्पा सरकार कानून और संविधान की दृष्टि से एक नाजायज सरकार है और उसे फौरन बर्खास्त करना चाहिए. जनमत और प्रजातांत्रिक मूल्यों की यह मांग है कि ना केवल नाजायज येदियुरप्पा सरकार बर्खास्त हो, परंतु धन बल के आधार पर खरीद फरोख्त करके एक चुनी हुई जेडीएस कांग्रेस सरकार को गिराने के भाजपाई षड्यंत्र की जांच भी हो. जांच क्या हो? येदियुरप्पा टेप्स की जांच हो, नंबर एक, जिसमें साफ तौर से 50-50 करोड़ या करोड़ों रुपए के प्रलोभन के आधार पर विधायकों को अपनी राजनीतिक निष्ठा बदलने और इस्तीफा देने का प्रलोभन दिया गया था. इन टेप्स की सच्चाई की जांच हो. दूसरा, यह पैसे का जो अदल बदल हुआ, यह सारा काला धन कहां से आया? और तीसरा, कर्नाटक के मुख्यमंत्री श्री येदियुरप्पा वे उन टेप्स में जिनका नाम लिया गया श्री अमित शाह, इन दोनों की भूमिका की जांच हो. और जैसा सिंघवी साहब ने कहा, इसका राजनीतिक पहलू बड़ा साफ है कि एक चुनी हुई बहुमत वाली प्रजातांत्रिक तौर से चुनी सरकार को जेडीएस और कांग्रेस की एक भाजपाई षड्यंत्र से गिराया गया था. इस सुप्रीम कोर्ट के निर्णय का यही मतलब है. अब गेंद प्रधानमंत्री जी के पाले में है, अब गेंद मोदी जी के पाले में है. और मोदी जी से, इस देश के लोगों की ओर से, प्रजातंत्र में विश्वास रखने वाले हर व्यक्ति की ओर से, राजनीतिक जीवन की शुचिता पर यकीन रखने वाले हर व्यक्ति की ओर से, सार्वजनिक जीवन में साफ गोई की परंपरा को आगे बढ़ाने वाले हर व्यक्ति की ओर से, इस देश के संविधान और कानून में अटूट
यकीन और विश्वास रखने वाले हर व्यक्ति की ओर से मोदी जी आपसे केवल चार प्रश्न हैं इस देश की जनता के, कांग्रेस के नहीं। पहला प्रश्न, क्या राजनीति की शुचिता की दुहाई देने वाले और संविधान की हर रोज बात करने वाले मोदी जी अब नाजायज येदुरप्पा सरकार बर्खास्त करने का साहस दिखाएंगे? दूसरा सवाल, क्या ऑपरेशन कमल, जिसके माध्यम से विधायकों की खरीद फरोख्त हुई, क्या ऑपरेशन कमल की निष्पक्ष जांच होगी? तीसरा सवाल, मोदी जी, क्या येदुरप्पा जी और अमित शाह जी की भूमिका की जांच होगी? चौथा सवाल, क्या आप मोदी जी, आप और भारतीय जनता पार्टी अब भी इन भगोड़े विधायकों को भारतीय जनता पार्टी की टिकट देंगे जिन पर सुप्रीम कोर्ट ने अयोग्य का ठप्पा लगाया है? क्योंकि प्रधानमंत्री जी, आदरणीय मोदी जी, अगर आपने ये चार सवालों का जवाब देश को नहीं दिया और ये चार कदम नहीं उठाए तो फिर राजनीति की गंगा को मैली करने की जिम्मेवारी सदैव के लिए आपकी है। आई विल नाउ रिक्वेस्ट, देर इज अनदर इंपॉर्टेंट मैटर बिफोर आई टेक क्वेश्चंस ऑन दिस, ऑन विच सुप्रीम कोर्ट हैज टुडे स्पोकन। आई विल रिक्वेस्ट श्री जयराम रमेश जी टू स्पीक ऑन दैट, वेरी ब्रीफ स्टेटमेंट, एंड देन वील टेक क्वेश्चंस। साथियों, आज सुप्रीम कोर्ट ने मेरी एक याचिका 4 सितंबर 2017 जो मैंने याचिका दायर किया था सुप्रीम कोर्ट में, उस पर निर्णय सुनाया है। 5 न्यायाधीशों का बेंच है और यह निर्णय हमारे प्रजातंत्र के लिए, खास तौर से राज्यसभा के लिए एक बहुत बड़ा और महत्वपूर्ण जीत है। पहले फरवरी 2017 को तत्कालीन वित्त मंत्री अरुण जेटली जी ने बजट पेश किया था। उस बजट में प्रस्ताव किए गए थे कि 19 ऐसे विशेष ट्राइब्यूनल हैं, मिसाल के तौर से नेशनल ग्रीन ट्राइब्यूनल, सेंट्रल एडमिनिस्ट्रेटिव ट्राइब्यूनल, TDSAT, हाईवे एपेलेट ट्राइब्यूनल, एयरपोर्ट रेगुलेटरी एपेलेट ट्राइब्यूनल, ऐसे 19 विशेष ट्राइब्यूनल हैं। इनमें संशोधन का प्रस्ताव किया गया था और ये संशोधन अपने बजट भाषण में अरुण जेटली जी ने पेश किया। तो इसका यह मतलब हुआ कि ये जो संशोधन लाए गए थे वो फाइनेंस बिल 2017 के एक अंग थे, वो फाइनेंस बिल के द्वारा संशोधन लाए गए थे। इसका माने यह था कि ये संशोधन मनी बिल के रूप में आया। जैसा कि आप जानते हैं, मनी बिल जब आता है उस पर सिर्फ लोकसभा के अधिकार है बहस करने का, संशोधन लाने का, राज्यसभा की कोई भूमिका नहीं होती है। बहस हो सकता है पर उसमें कोई संशोधन नहीं ला सकते। जब यह फाइनेंस बिल 2017 राज्यसभा में आया मार्च के महीने में, तो कई सदस्यों ने यह बात उठाई कि ये जो महत्वपूर्ण संशोधन ला रहे हैं आप साधारण तरीके से क्यों नहीं लाते, जो कानून बनाए गए हैं लोकसभा और राज्यसभा की अनुमति से उनमें संशोधन क्यों ला रहे हैं, क्यों नहीं ला रहे हैं, मनी बिल द्वारा क्यों ला रहे हैं? पर उन्होंने माना नहीं और जून के पहले तारीख 2017 ये 19 ट्राइब्यूनल में संशोधन लाए गए। सभी ट्राइब्यूनलों को कमजोर किया गया और खास तौर से मैं नेशनल ग्रीन ट्राइब्यूनल का जिक्र करना चाहता हूं क्योंकि आज चर्चा में है नेशनल ग्रीन ट्राइब्यूनल। ये संशोधन का माने ये था कि ये जो जुडिशियल मेंबर हैं
और जो टेक्निकल मेंबर हैं उनके एजुकेशनल क्वालिफिकेशन, उनके एक्सपीरियंस का पूरा नजरअंदाज किया गया और सरकार को पूरा अधिकार लिया गया कि हम जो कोई व्यक्ति है हम उसको नियुक्त कर सकते हैं इस ट्राइब्यूनल में। तो मैंने याचिका दायर की, जैसा कि मैंने कहा 4 तारीख सितंबर 2017 को, और आज सुप्रीम कोर्ट ने 3 निर्णय सुनाए हैं। ये बड़े महत्वपूर्ण निर्णय हैं। पहला निर्णय यह है कि जो मेरी याचिका में मैंने मांग की थी कि ये मनी बिल के रूप में नहीं आना चाहिए, आज सभी न्यायाधीशों ने कहा है कि ये मामला एक बड़े बेंच को जाना चाहिए, 5 जज बेंच इन्होंने कहा है, अभी ये लार्जर बेंच को रेफर होना चाहिए। देखिए, इसका माने ये है कि उन्होंने इसको नकारा नहीं है। आधार जजमेंट, मैं आपको याद दिलाना चाहता हूं, इसी मामले में, आधार के मामले में सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि आधार बिल मनी बिल है, आपको याद होगा मेरी याचिका पर। आज उसी सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि यह मामला लार्जर बेंच को जाना चाहिए। तो यह सवाल उठता है, प्रश्न उठता है कि हां यह मनी बिल नहीं हो सकता। तो यह पहला मुद्दा है। दूसरी बात, उन्होंने साफ कहा है कि फाइनेंस एक्ट 2017 के द्वारा जो संशोधन लाए गए थे वो संशोधन नकारे हैं। उन्होंने ये कहा है कि ये संशोधन नहीं हो सकते, अगर आपको संशोधन करना है जो कानून है, नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल का कानून, सेंट्रल एडमिनिस्ट्रेटिव ट्रिब्यूनल का कानून, हाईवे का कानून, टेलीकॉम का कानून, उसमें संशोधन कीजिए, लोकसभा में बहस हो, राज्यसभा में बहस हो, संशोधन लाइए और उस संशोधन पर जुडिशियल रिव्यू हो सकता है। तो ये जो प्रयास था मोदी सरकार का कि इन महत्वपूर्ण ट्रिब्यूनलों में अपने अपने आदमी को वो नियुक्त करेंगे बिना कोई क्वालिफिकेशन के, बिना कोई एक्सपीरियंस के, सुप्रीम कोर्ट ने दरवाजा आज बंद कर दिया है। सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि जो रूल्स बनाए गए हैं इस सरकार द्वारा पिछले 1.5 साल में वो गैर कानूनी है और फिर से आप रूल बनाइए, लोकसभा और राज्यसभा से पारित कराइए और पारित कराने के बाद अगर उसको चैलेंज करना होगा तो वो दरवाजा खुला है। तो ये बहुत बड़ी जीत हुई राज्यसभा के लिए, खास तौर से बहुत बड़ी जीत हुई है। मैं समझता हूं कि ये एक तरीका था, ये एक रास्ता ढूंढ निकाला था सरकार ने, क्योंकि उनकी बहुमत तो थी नहीं राज्यसभा में, तो हर एक बिल को उन्होंने मनी बिल घोषित कर दिया। तो मनी बिल घोषित करने के बाद कोई बहस नहीं हुई राज्यसभा में, राज्यसभा का कोई अधिकार नहीं रहा संशोधन करने का, वो दरवाजा अभी बंद हो चुका है। मनी बिल क्या है, मनी बिल किस संदर्भ में किसी विधेयक को आप मनी बिल घोषित कर सकते हैं, वो एक लार्जर बेंच को रेफर किया गया है। और जो 19 ट्राइब्यूनल हैं, सबसे महत्वपूर्ण ट्राइब्यूनल नेशनल ग्रीन ट्राइब्यूनल है आज के हालात में, नेशनल ग्रीन ट्राइब्यूनल को इन्होंने बचाया है, क्योंकि जिस तरीके से इस सरकार ने नियुक्ति की प्रक्रिया शुरू कर दी थी बिना कोई एजुकेशनल क्वालिफिकेशन, बिना कोई वर्क एक्सपीरियंस के, अपने चहेते लोगों को वो नियुक्त कर रही थी, क्योंकि वो चाहते थे कि ये ट्राइब्यूनल थप्पा ट्राइब्यूनल बने, ये स्वतंत्र ट्राइब्यूनल नहीं, ऑटोनोमस ट्राइब्यूनल नहीं, पर सरकार के एक अटैच्ड ऑफिस बन जाए। तो साथियों, आज सुप्रीम कोर्ट ने प्रजातंत्र के लिए,
खास तौर से राज्यसभा के लिए, हालांकि ये याचिका कांग्रेस पार्टी की ओर से मैंने दायर की थी, बट फिर भी ये सिर्फ कांग्रेस पार्टी की जीत नहीं है, ये राज्यसभा के लिए जीत है, ये हमारे प्रजातंत्र के लिए जीत है और मोदी सरकार की बहुत बड़ी हार है। एनी क्वेश्चन? आई विल टेक लीव फ्रेंड्स। नहीं देखिए, आप बहुत सारे प्रश्नों को मिक्स कर रहे हैं। कोई कैन वी फर्स्ट आंसर दीज टू इश्यूज एंड देन वी विल टेक इट लेटर, नहीं नॉट एट दिस जंक्शन। ये कर लीजिए। All terms of conditions had been changed. The qualifications had been changed. The term, the tenure had been changed. The terms which govern the appointment of judicial members and technical members all had been changed. Basically, the objective was to make these tribunals answerable only to the Prime Minister and the Prime Minister's office. That has been squashed today 100% by the Supreme Court. Prime Minister discovers Gandhiji, he discovers his conscience, and he discovers his green credentials only when he is outside India. In India, his record is completely different. The way he has destroyed the National Green Tribunal, the way he has weakened all environmental laws in this country, the way he has reduced the Ministry of Environment and Forests to Ministry of Approvals is a true reflection of what the Prime Minister really does. उनकी करनी और कथनी में जमीन आसमान का फर्क है। वो कहते कुछ है पर करते और कुछ। I'll just first concentrate on the two subjects and then I'll take all generic questions that you have. Abhishek ji, is par aur kuch bolenge kyunki main vakil nahi hu, par money bill par behas hona bahut zaruri hai. मेरा ये विचार है, एक मिनट, मेरा ये विचार है कि सिर्फ स्पीकर को ये कहना कि ये मनी बिल है, कोई स्पीकिंग ऑर्डर नहीं, कोई कारण नहीं, कोई पृष्ठभूमि नहीं, कोई संदर्भ नहीं, सिर्फ एक लाइन में कह देना द स्पीकर हैज डिक्लेयर्ड दैट फॉर पर्पसेस ऑफ लेजिस्लेशन दिस इज अ मनी बिल। हमने देखा है कि ये आर्टिकल 110 का बड़ा दुरुपयोग हुआ है पिछले 3 सालों में। He has spoken enough about it. I only want to add a sentence. Perhaps this petition by Jairamji has done better service than even he realizes. Why? Because in Aadhaar, 4-1 judges held that particular bill can be treated as a money bill. But that was on facts. The very powerful dissent there by Justice Chandrachud. Today, 2 important things have happened in what he has described. One, that matter itself was also 5 judges. This matter today also is of 5 judges. The court has, in a sense, cast that majority judgment in doubt under a cloud by referring the whole thing to a larger bench. Larger means 7 or 9 judges. Yani kya swaroop hai, kya boundary hai, kya scope hai money bill ka, us par punar vichar ek isse badi bench karegi. Aur dusra,
कि जब आपको इस प्रकार के ब्लैंकेट संशोधन करने हैं तो आपको उन कानूनों में जाना पड़ेगा जिनका सीधा प्रभाव होता है या दुष्प्रभाव होता है उन मामलों से, न कि आप एक किसी अन्य एक्ट को फाइनेंस बिल बना के एक जनरल ब्लैंकेट कानून पारित कर दें। ये दो बहुत महत्वपूर्ण सिद्धांत हैं जो आज स्थापित हुए हैं। नहीं, ये कहना सही नहीं है कि उच्चतम न्यायालय ने कोई प्रतिबंध लगाया है इस पे। सरकार क्या बिल पेश करती है, कौन सा उसका बिल का स्वरूप है, उसके तथ्य क्या हैं, ये अमुक बिल के आधार पर टिप्पणी की जा सकती है, इस पे कोई जनरलाइजेशन नहीं हो सकता। लेकिन निश्चित रूप से एक चेतावनी है, एक संकेत है कि भाई तुम अनुच्छेद 110 और संविधान की जो पूरी ढांचा है, उसका जो आत्मा है, उसका इस प्रकार से उल्लंघन नहीं करो कि इतने महत्वपूर्ण हाउस संसद को आप बाईपास करो। सरकार को 19 बिल में संशोधन करना है आज के सुप्रीम कोर्ट के आदेश के अनुसार। 19 जो ट्राइब्यूनल हैं उनके लिए विशेष कानून बनाया गया था, उनमें संशोधन लाना अभी अनिवार्य होगा। आपने बिल्कुल सही फरमाया। मुझे लगता है कि ये अगर सबसे ज्यादा किसी पर लागू होती है टिप्पणी, तो वो आज की मौजूदा सरकार पर लागू होती है, येदुरप्पा सरकार के साथ। सवाल बड़ा सीधा है और देश के लोग देख रहे हैं। भारतीय जनता पार्टी को चुनाव के अंदर कर्नाटक के लोगों ने खारिज कर दिया, उनको बहुमत नहीं दिया। दो और दलों ने, जेडीएस और कांग्रेस ने मिलकर, जिनके पास बहुमत इकट्ठा हो जाता था, उन्होंने सरकार बनाई। भारतीय जनता पार्टी इस बात को लेकर उत्पीड़ित थी, दिल्ली के हुक्मरान भी और येदुरप्पा जी भी, वो छटपटा रहे थे। हमने पहले भी देखा कि जब येदुरप्पा जी की पिछली सरकार थी तो भ्रष्टाचार के आरोपों में जेल जाने वाले येदुरप्पा जी मुख्यमंत्री बने और कई महीनों तक वो जेल में रहकर आए। इसके बावजूद भी एक चुनी हुई सरकार को, जेडीएस और कांग्रेस की चुनी हुई सरकार को, भारतीय जनता पार्टी ने ऑपरेशन कमल के षड्यंत्र से खारिज किया, डिसमिस किया, और बगैर बहुमत के भारतीय जनता पार्टी ने येदुरप्पा सरकार बनाई। आज जब वो सारे एमएलए उन भगोड़े विधायकों को दल बदल कानून के तहत अयोग्य घोषित करने पर सुप्रीम कोर्ट ने मोहर लगा दी है, तो क्या ऐसी सरकार जो विधायकों की खरीद फरोख्त के आधार पर बनी हो, क्या उसे एक मिनट के लिए भी संविधान और कानून, नैतिकता भी भूल जाइए, संविधान कानून और नैतिकता के मापदंड पर एक मिनट भी सत्ता में बने रहने का अधिकार है? प्रश्न ये है। और ऐसे में क्या येदुरप्पा टेप्स की जांच नहीं होनी चाहिए? क्या येदुरप्पा जी और अमित शाह जी की भूमिका की जांच नहीं होनी चाहिए? और ये सारा धन, काला धन कहां से आया, इसकी जांच होनी चाहिए या नहीं, ये देश के लोग जानना चाहते हैं। बिल्कुल, मैंने ये प्रश्न प्रधानमंत्री जी से, देश की जनता की ओर से पूछा भी है कि वो सारे भगोड़े विधायक जिन पर पहले स्पीकर और फिर देश की सुप्रीम कोर्ट ने अयोग्य होने का ठप्पा लगा दिया है, क्या अब उन सारे भगोड़े अयोग्य विधायकों को आप भारतीय जनता पार्टी की टिकट देंगे? और अगर मोदी जी आप ऐसा करेंगे तो फिर आप इस देश के पहले प्रधानमंत्री होंगे और शायद आखिरी, जिन्हें राजनीति की गंगा को मैली करने की जिम्मेवारी उन पर निर्धारित हो जाएगी। अगर आप स्पीकर और सुप्रीम कोर्ट के द्वारा अयोग्य घोषित किए गए हों तो भाजपा उन भगोड़ों को योग्य कैसे मान सकती है, ये देश की जनता जानना चाहती है।
आदरणीय मित्र, आज सुप्रीम कोर्ट का निर्णय आया है और सुप्रीम कोर्ट ने उन 17 के 17 विधायकों को भगोड़ा घोषित किया है, अयोग्य घोषित किया है। उनका इस्तीफा जो बाद में दिया था वो स्वीकार्य नहीं होगा, ये सुप्रीम कोर्ट ने कहा है। ऐसे में भगोड़े और अयोग्य, सुप्रीम कोर्ट द्वारा घोषित अयोग्य विधायकों को बीजेपी में लेकर टिकट देने की बात कर येदुरप्पा जी कौन से कानून और संविधान और नैतिकता के सम्मान की बात कर रहे हैं, प्रश्न ये है। जहां तक जीत और हार का सवाल है, 17 विधानसभाओं में वो जनता निर्णय करेगी, येदुरप्पा जी निर्णय नहीं करेंगे और जनता सही निर्णय करेगी, ये हमें विश्वास है और कांग्रेस पार्टी ये चुनाव दोबारा जीत कर आएगी। पर आज प्रश्न बहुत बड़ा है, आज प्रश्न संविधान की परिपाटी की अनुपालना का है, कानून के सम्मान का है, नैतिकता के मापदंड का है, और इन तीनों पर प्रधानमंत्री जी आप फेल साबित हुए हैं। लगता है कि आप राजनीति की गंगा को गंदी करने का श्रेय लेने वाले हैं। Let me first answer the first question. I think CJI is a post under the constitution. And why should the Chief Justice of India be out of the purview of right to information? Neither the Prime Minister nor the CJI. Nobody is so high that you are higher than the law itself. That's the principle. Aap itne bade nahi hai ki aap kanun aur samvidhan se bhi bade ho. इसलिए मुख्य न्यायाधीश हों या प्रधानमंत्री, दोनों आरटीआई कानून के तहत हों। जहां तक राजनीतिक दलों का प्रश्न है, इस पर एक लंबी मंत्रणा चल रही है और हमने पहले भी इस मंच से सरकार को कहा है कि वो अपनी राय सार्वजनिक तौर से जनता के समक्ष रखें ताकि अलग अलग राजनीतिक दल उस पर टिप्पणी कर सकें। मोदी जी इससे गुरेज क्यों कर रहे हैं? आई थिंक द क्वेश्चन, सवाल ये नहीं है कि कौन आरटीआई के एम्बिट में आएगा कौन नहीं आएगा, जब आरटीआई ही नहीं है तो रेलेवेंट क्वेश्चन इज आरटीआई को खत्म करने वाले हैं ये। आरटीआई को इतना कमजोर कर दिया है कि आए या ना आए कोई फर्क नहीं पड़ेगा। आरटीआई में जो संशोधन किए गए हैं जिसके खिलाफ पार्लियामेंट के अंदर और पार्लियामेंट के बाहर कांग्रेस पार्टी और कांग्रेस अध्यक्ष ने अपनी आवाज उठाई है, जब आरटीआई को खत्म करने वाले हैं तो ये एकेडमिक क्वेश्चन है। देखिए इसका अब सैया भय कोतवाल तो डर का हैगा। अब येदुरप्पा जी खुद ही मुख्यमंत्री बन गए हैं तो आपका क्या ख्याल है कि वो जांच करेंगे खुद के खिलाफ डायरीज की? हालांकि कई इंडिपेंडेंट जो विशेषज्ञ हैं उन्होंने उस डायरी की वैधता के बारे में टिप्पणियां की थी, परंतु ये सब अब जांच के घेरे में है और इसीलिए हमने कहा कि देश की जनता अब सवाल प्रधानमंत्री जी से पूछ रही है। क्या प्रधानमंत्री जी आपको देश के संविधान में विश्वास है, कानून पर यकीन है और नैतिकता के मापदंड आपके जीवन शैली और राजनीतिक जीवन की शुचिता का आधार है? प्रश्न तीन है, अब प्रधानमंत्री जी को जवाब देना चाहिए। आई विल कम टू दैट। एनी अदर क्वेश्चंस ऑन द टू इश्यूज दैट वी हैव रेज्ड? लेट मी गो टू हर एंड आई विल कम बैक टू यू, एंड आई थिंक देयर इज अनदर कोलीग हु वांटेड टू आस्क समथिंग।